अस्सलाम वालेकुम। नज़ला जुकाम की वजह से बंद नाक को खोलने, निज़ाम तनफ़्फ़ुस के ऊपर वाले हिस्से से एलर्जी का खात्मा करने, मुंह नाक के अंदर सोजिश में कमी लाने, नज़ला जुकाम के शिकार परिंदों में अलामात की शिद्दत कम करने, फ्लू और बुखार से राहत दिलवाने के सिलसिले में एरिनेक फोर्ट गोलियों का इस्तेमाल मुस्बत नताइज देता है। एरिनेक फोर्ट इबुप्रोफेन और सूडोएफिड्रिन HCl का मरकब है, यानी हर गोली में 400 मिलीग्राम इबुप्रोफेन और 60 मिलीग्राम सूडोएफिड्रिन HCl मौजूद है। एरिनेक फोर्ट गोलियों की पोल्ट्री बर्ड्स के लिए मिकदार और तरीका इस्तेमाल बगौर समझिएगा। जैसे ही जानदार में नज़ला, जुकाम, दर्द, बुखार, फ्लू, मुख्तलिफ हिस्सों की सोजिश जैसी अलामत दिखाई दें तो बिला ताहीर एरिनेक फोर्ट मुतासरा बर्ड का जुज़े बदल बनाएं, यानी सेहतयाबी के लिए दवा जिस्म में दाखिल करें, चाहे पानी में शामिल करके पिलाएं, तैयारशुदा या घरेलू ग़िज़ा में शामिल करके खिलाएं या बजरिया सिरिंज। अगर मुतासरा परिंदे 8 घंटों में 2 लीटर पानी पी सकते हैं तो इस 2 लीटर ताज़ा साफ सुथरे पानी में 1 टैबलेट एरिनेक फोर्ट शामिल करें और उतनी देर तक पानी में रहने दें जब तक मुकम्मल हल पजीर ना हो। जैसे ही गोली मुकम्मल हल हो, अच्छी तरह से पानी में शामिल हो जाए, मिक्स हो जाए, तो ये दवा मिला पानी मुतासरा चिकन्स को पीने के लिए दें। रोजाना 8 घंटे लगातार 4 दिनों तक इसी तरह से पानी और दवा का अमेजा परिंदों को पिलाकर उन्हें सेहतयाब करें। या फिर एरिनेक फोर्ट गोली इस तरह से बारीक पीस लें, पाउडर बना लें और 2 लीटर साफ सुथरे पानी में तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद परिंदों को पिलाएं। बतौर मतबादल आप एरिनेक फोर्ट गोली का पाउडर एक वक्त की ग़िज़ा, एक वक्त की चिकन फीड में शामिल करके भी मुतासरा जानदारों को खिला के उन्हें रिकवर कर सकते हैं, सेहतयाब कर सकते हैं। लगातार 4 दिनों तक रोजाना पहली खुराक में एरिनेक फोर्ट टैबलेट शामिल करके नज़ला, जुकाम, बुखार, फ्लू, दर्द की अलामत की शिद्दत में कमी ला सकते हैं। एरिनेक फोर्ट गोली को ग़िज़ा में शामिल करके परिंदों को देना चाहें या पानी में, ये फैसला आपका होगा। बहरहाल जो भी तरीका अख्तियार करें, जल्द सेहतयाबी के लिए दवा का परिंदों के अजसाम में दाखिल होना इंतहाई जरूरी है। कमर्शियल पैमाने पे पाले जाने वाले परिंदे या घरेलू चिकन्स अक्सर नज़ला, जुकाम, बुखार और फ्लू का शिकार हो जाते हैं, जिसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। अगर मुतासरा परिंदे की कलगी यानी ताज को हाथ के अंगूठे और शहादत की उंगली के दरमियान रखें, मतलब इस तरह से पकड़ें, तो ये काफी ज्यादा गर्म महसूस होती है, मतलब मुतासरा परिंदे का जिस्मानी दर्जा हरारत बढ़ा हुआ होगा। या आंखों से पानी का बहना या फिर छींके मारना। बुखार की सूरत में मुर्गियों का मुंह खोल कर देखें तो बाज़-औक़ात अंदर की जानब दाने भी नजर आते हैं। खुश्क अंदरूनी झिल्ली, खुश्क वेंट और पतली पीठें नजर आएंगी। इन तमाम सूरतों में एक इंतहाई कारामद दवा इस्तेमाल में लाई जा सकती है, जिसे एरिनेक सिरप का नाम दिया गया है। एरिनेक फोर्ट टैबलेट्स की तरह एरिनेक सिरप में भी सूडोएफिड्रिन HCl और इबुप्रोफेन मौजूद है। इसका इस्तेमाल मर्ज की शिद्दत के हिसाब से किया जाता है। बीमार लागर परिंदों को उनके उखड़े हुए परू से भी पहचाना जाता है। परू में बाकायदा चमक नहीं होती और ना ही खाने पीने में ज्यादा दिलचस्पी नजर आती है। अब तक जितनी भी अलामत आपके साथ शेयर की हैं, अगर इनकी शिद्दत ज्यादा हो तो साफ प्लास्टिक का बर्तन लें, 1 लीटर ताज़ा पानी भरें और इसमें 2 cc यानी 2 ml एरिनेक सिरप डालें, मिक्स करें और मुतासरा चिकन्स के सामने रख दें या कतरों की सूरत में पिलाएं। यानी पेचीदा सूरत हाल में हम एरिनेक सिरप को पहले दिन 2 cc 1 लीटर पानी के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे, 2-1 का तनासब रखेंगे। अगले दिन 1-1 का यानी 1 cc दवा, 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी, फिर यही सिलसिला परिंदों की सेहतयाबी तक जारी रखेंगे। लिहाजा ये दवा हर हाल में अपने पास पेशगी दस्तयाब रखा करें ताकि बर्ड्स को फ्लू, जुकाम, बुखार, नज़ला वगैरह से बिला ताहीर निजात दिलवाई जा सके। एरिनेक 90 रुपए की कीमत में आसानी से करीबी इंसानी मेडिकल स्टोर से मुयस्सर हो जाती है, जो कि 120 मिलीलीटर की पैकिंग में दस्तयाब होती है। अगर मर्ज शदीद ना हो, अलामत की शिद्दत दिखाई न दे, तो इसे 1-1 से चलाएं, यानी पहले दिन से ही 1-1 का तनासब रखें। 1 cc एरिनेक सिरप, 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी और प्लास्टिक का बर्तन। जब भी मौसम तब्दील हो रहा हो, दर्जा हरारत दिन को ज्यादा, रात के किसी पहर कम हो या वैक्सीन करवाने के बाद हल्का फुल्का बुखार हो जाए, तो एरिनेक का इस्तेमाल मुस्बत नताइज देता है। इस्तेमाल में लाने से पहले दुरुस्त पैमाइश जरूरी है। सिरिंज या कप वगैरह यूज कर सकते हैं। साल के किसी भी मौसम में हमारी गफलत कीमती जानदारों को नज़ला, जुकाम, बुखार में मुब्तला करके उनकी जिस्मानी सेहत की खराबी और हमारे लिए मुआशी नुकसान का बायस बन सकती है। लिहाजा जैसे ही ऐसी अलामत नजर आए जिनसे ये हदशा लाहक हो कि मुर्गियां बीमार हो सकती हैं या होने वाली हैं, तो एरिनेक फोर्ट टैबलेट्स या एरिनेक सिरप दोनों में से कोई भी आपको आसानी में यसर हो तो उसे इस्तेमाल में लाएं।
एरिनेक को बतौर एहतियात भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बतौर इलाज भी, यानी दोनों सूरतों में ये एक मुफीद दुआ है। किसी भी वजह से परिंदों को बुखार की शिकायत हो तो बिला ताहीर इस तरह की या मिलती जुलती बुखार से निजात दिलवाने वाली दवा इस्तेमाल करवाएं, ताकि परिंदों की जिस्मानी सेहत की खराबी और मुआशी नुकसान जैसी सूरत हाल का सामना न करना पड़े। जैसे ही मुर्गियों में बुखार की अलामत नजर आए तो एरिनेक 4 टैबलेट्स या एरिनेक सिरप दोनों में से किसी एक को तजवीज करदा मिकदार और महसूस दुरानिया के एन मुताबिक इस्तेमाल करवाएं। जितना जल्दी हो सके बुखार की वजह तलाश करें और दवा के साथ साथ देखभाल में भी बेहतरी लाएं, वरना दवा असर नहीं दिखाएगी। बहुत ज्यादा ठंडा या हद से ज्यादा गर्म पानी, मौसमी तनाव, खराब मस्कन, बीमारियां पैदा करने वाले जरासीम और दर्जा हरारत की बार बार कमी बेशी या हद से ज्यादा उतार चढ़ाव जानदारों के जिस्मानी दर्जा हरारत में इजाफा का बायस बनते हैं, और इसी जिस्मानी टेम्परेचर में इजाफा को हम बुखार का नाम देते हैं। मुतासरा परिंदे बुखार की कैफियत का शिकार होने के बाद कुछ इस तरह की अलामत जाहिर करते हैं: खाने पीने में कम दिलचस्पी लेना, हरारत या धूप वाली जगह पे ज्यादा वक्त गुजारना, उखड़े हुए पर, गर्दन को परों में छुपाना, कदरे तेज सांस लेना, दिन ब दिन कमजोरी, पतली बीटें और बाज़ औक़ात हलक से गैर मामूली आवाजों का निकलना। आप मुतासरा परिंदे की कलगी को हाथ में पकड़कर या पंजे उल्टे हाथ पे रख के या थर्मामीटर की मदद से भी तशखीस कर सकते हैं कि जानदार की जिस्मानी हालत नॉर्मल है या फिर इसे बुखार है। कमर्शियल चिकन या घरेलू पैमाने पर रखे परिंदों के लिए एरिनेक के अलावा भी दीगर मुतबादल की मदद से परिंदों को बुखार से निजात दिलवा सकते हैं। आजकल के मौसम में जानदारों को ठंडे औकात में ज्यादा खुराक खिलाएं और गर्म औकात में कम ग़िज़ा दें। मिसाल है, आपके पास जितने भी चिकन मौजूद हैं वो मजमूई तौर पे सारा दिन जितनी भी ग़िज़ा खाते हैं तो उस ग़िज़ा का ज्यादातर हिस्सा सुबह और शाम को खिलाएं, जबकि दोपहर के औकात में इंतहाई कम ग़िज़ा दें, ताकि न सिर्फ जानदारों की जिस्मानी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करवाई जा सके बल्कि मौसमी तनाव का मुकाबला करने की अहलियत पैदा की जा सके, नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी और मिलते जुलते अमराज से भी महफूज रखा जा सके। आपको अपने कीमती चिकन के एडाप्टिव बिहेवियर यानी मुताबिकत एख्तियार करने वाले बर्ताव की भी मुकम्मल समझ होनी चाहिए। आपकी मुर्गियां, आपके चिकन जिस भी टेम्परेचर, जिस भी दर्जा हरारत पे खुद को पुरसकून महसूस करते हैं, खुश हैं, उसमें ज्यादा रद्दोबदल न आने दें। मौसम गर्मा चल रहा है तो ऐन मुमकिन है कि दिन के औकात में रिहाइशगाह के अंदर दर्जा हरारत 32-33 डिग्री सेल्सियस पे चला जाए, तो अब आपकी भरपूर कोशिश होनी चाहिए कि रात को टेम्परेचर 27-28 डिग्री सेल्सियस से नीचे ना आए, यानी माहौल को इतना भी ज्यादा ठंडा ना होने दें, यानी दर्जा हरारत में ज्यादा तब्दीली ना आने दें। अब ये सब आपके साथ शेयर करने का मकसद ये है कि परिंदों के लिए टेम्परेचर की कोई खास रेंज मुख्तस करें। अगर ऐसा हो कि किसी टाइम पे दर्जा हरारत 35 डिग्री सेल्सियस या 33 डिग्री सेल्सियस पे चला जाए और किसी टाइम टेम्परेचर 22, 20, 18, 16, 14 डिग्री सेल्सियस पे आ गया, तो ऐसी सूरत हाल में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत और कम से कम दर्जा हरारत यानी मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर दोनों के दरमियान का फर्क बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। लिहाजा गर्मियों में परिंदों की रिहाइशगाह में दिन को दर्जा हरारत अगर 30 डिग्री सेल्सियस पे जाता है तो भरपूर कोशिश करें, ऐसा बंदोबस्त करके रखें कि रात को 25 डिग्री सेल्सियस से नीचे ना आए। अपने फ्लाक को, कीमती चिकन को जितना कम से कम दर्जा हरारत की रेंज में रखेंगे, उतनी आसानी से गर्मियों में परिंदों को खुश रखने में कामयाब रहेंगे, उतने ज्यादा इम्कानात होंगे कि आपके चिकन खांसी, बुखार, नाक की बंदश, मुंह नाक से पानी बहने, नजला, जुकाम, फ्लू और मिलते जुलते मसाइल से महफूज रहेंगे। और अगर इक्का दुक्का चिकन में आपको ऐसी अलामत दिखाई देती हैं तो बिला ताहीर मुतासरा परिंदे को इलादा करें, ताकि इसकी रतूबत, बीठों और मुंह से निकलने वाली हवा या परू के जरिए इन्फेक्शन दीगर जानदारों, दीगर साथियों तक मुंतकिल न हो। और फिलफोर्ट, एरिनेक 4 टैबलेट्स या फिर एरिनेक सिरप को मतलूबा मिकदार से पानी ग़िज़ा में शामिल करके मुतासरा जानदार को पीने के लिए दें। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।